खुदा ताला ने कानून बना दिया कि इस रफ्तार से जरूर आएगी चेन, उसमें तब्दीली कोई नहीं हो सकती। इसलिए सारे जिस्म का जोर बेशक लगे, उस रफ्तार से गिराना जरूरी है, वरना मौत वाकया हो सकती है इंसान की। क्योंकि जो मादा जहरीला और वो वायरस वाला दिमाग की तरफ चढ़ रहा है बारीक नालियों के जरिए, वो अगर वहां पहुंच जाए तो दिमागी हालत खराब हो सकती है, मौत वाकया हो सकती है, मेनिंजाइटिस हो सकता है, बहुत सी खतरनाक बीमारियां लग सकती हैं। तो कितना हैरत अंगेज निजाम हिफाजत है अल्लाह ताला की तरफ से। बस अल्हम्दुलिल्लाह कहना इस वजह से है। और हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किसी को पता नहीं था कि छींक क्यों आती है और रफ्तारें क्या होती हैं इसकी।